आज जब मम्मी मिनी जू में बजीज का केज देख रही थी तभी उन्होंने कुछ ऐसा देखा कि वो मुझे अचानक से बुलाने लगी। मुझे लगा कि मम्मी बुला रही है, ऐसा क्या बात हो गई। फिर जैसे ही मैं मिनी जू में पहुंचा मम्मी बता दी है, देख तेरे बजीज ने खाने में ही अंडे दे दिए हैं। फिर जैसे ही मैं देखता हूँ तो मुझे पता लगता है कि मम्मी तो बिल्कुल सही कह रही है। फिर जल्दी से मैं इन बजीज का केज खोल लेता हूँ। बिल्लो रानी अंडे सही हो या खराब तुम्हें बिल्कुल नहीं दूंगा। फिर मैं केज में हाथ डालकर इसका खाना बाहर निकाल लेता हूँ। अब दोस्तों देखना ये है कि ये अंडे खराब है या फिर सही है।